अगर दोस्तों आपके भी फ़ोन में अगर स्पीकर का आवाज़ बाहर नहीं आ रहा है तो कैसे ठीक करना है, तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं मैं वीडियो या सॉन्ग्स को प्ले करता हूँ तो आवाज़ बाहर नहीं आ रहा है। तो चलिए मैं म्यूजिक को ही प्ले करके देखता हूँ। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं बिल्कुल कोई साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, आवाज़ फुल है फिर भी। तो देख सकते हैं बिल्कुल आवाज़ पूरा दिया हुआ है लेकिन स्पीकर नहीं बज रहा है, तो इसमें आवाज़ बिल्कुल बाहर नहीं निकल रहा है। तो बिल्कुल फुल आवाज़ है, यहाँ पे गाना चालू है, देख सकते हैं बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। तो चलिए मैं इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले ट्रिक आपको करना क्या है, इस फ़ोन को थोड़ा सा खोल लेना है किसी तरह। तो सिम निकाल के दोस्तों इस फ़ोन को थोड़ा सा खोल लेना है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको चेक करना है USB फ्लैश पत्ता को ये सही से कनेक्ट है या नहीं है। तो आप एक बार ज़रूर अपने फ़ोन में चेक कर लीजिए कि ये सही है, लगा हुआ है या खुल गया हो। कभी कभी गिरने के बाद, हल्का सा गिरने के बाद या दबाने के बाद ये छूट जाता है USB फ्लैश पत्ता। तो यहाँ पे जैसे एक ऊपर में रहता है एक और नीचे में रहता है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं नीचे में स्पीकर है और यहाँ पे भी एक फ्लैश पत्ता रहता है और मदरबोर्ड में भी एक कनेक्ट होता है। तो सबसे पहले मैं खोल लेता हूँ इस फ़ोन को, उसके बाद मैं देखता हूँ कहाँ पे इसका कनेक्शन डिस्कनेक्ट हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मैं सभी नोट को खोल रहा हूँ, तो आप भी खोल लीजिए। अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम अगर इससे सॉल्व नहीं होता है तो आपको करना क्या है, अपने फ़ोन को सेटिंग जो होता है स्पीकर साउंड सेटिंग आप सर्च करके देख सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से दोस्तों वहाँ पे सेटिंग में कोई गड़बड़ी नहीं होगा, जो भी गड़बड़ी होगा यहीं पे होगा दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं मैंने इस फ़ोन में वायर मारे हैं, तो ये चार्जिंग का वायर है, स्पीकर का नहीं है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये चार्जिंग का वायर है। आप लोग को लगता होगा कि स्पीकर का है, तार छूटा हुआ है, तो ऐसा कोई बात नहीं है। यहाँ पे दोस्तों अगर आपके USB फ्लैश पत्ता जो है कनेक्टर वो लगा हुआ है तो फिर भी आप एक बार उसे निकाल के फिर से लगाने की कोशिश करें। तो यहाँ पे स्पीकर निकालने के बाद हल्का सा दोस्तों आपको स्पीकर का जो पॉइंट होता है यहाँ पे हल्का हल्का दोनों साइड में हल्का सा खुरचना है किसी चीज़ से। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं यहीं से कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे कभी कभी डस्ट या कार्बन जमने के बाद आपके बोर्ड में कनेक्ट नहीं हो पाते हैं। तो देख सकते हैं मैंने साफ़ कर दिए हैं, आप भी इसी प्रकार से हल्का हल्का साफ़ कर दे दोनों को, दोनों सिरे को। तो यहाँ पे साफ़ करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, एक यहाँ पे भी होता है, देख सकते हैं एक यहाँ पे भी होता है USB पॉइंट, यहाँ से कनेक्ट होता है। यहाँ पे हल्का हल्का दबाना है, आप चाहे यहाँ 2 नोट लगा हुआ है तो ये दोनों नोट को खोल लेना है, उसके बाद ये भी चेक कर लेना है। तो चलिए मैं इसको इस प्रकार से मैं दाब दिया हूँ हल्का सा। उसके बाद मैं यहाँ पे देख सकते हैं ये भी लगा हुआ है और मैं इसको निकाल के फिर से मैं बैठा देता हूँ सही तरीक़ा से। तो लगाने के बाद देख सकते हैं मैंने दाब दिया है अपने हाथों के सहारा से, देख सकते हैं। इसी प्रकार से आप भी हल्का सा निकाल के फिर से लगाइए। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरा फ़ोन बिल्कुल साफ़ सुथरा है, वाटर डैमेज नहीं है। अगर आपका फ़ोन वाटर डैमेज है तो आप पेट्रोल से साफ़ कर सकते हैं सभी चीज़ को। जहाँ पे मैं दबा रहा हूँ वो भी खोल के आप साफ़ कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन में पानी में गया है, पानी का छींटा घुसा हुआ है, तो आप पेट्रोल से साफ़ कर लीजिए, 100% सॉल्व हो जाएंगे। तो मेरा इसमें पानी नहीं है तो मैं सिर्फ फ्लैश पत्ता को निकाल के फिर से लगाया हूँ। अब मैं चेक करता हूँ मेरा स्पीकर काम करता है या नहीं। तो चलिए इसका पासवर्ड खोल दीजिए, ये कस्टमर का फ़ोन है। तो जैसे कि इसका पासवर्ड खुल गया दोस्तों। पासवर्ड खोलने के बाद मैं म्यूजिक को प्ले करके देखता हूँ, तो देख सकते हैं दोस्तों ये बिल्कुल बज रहा है। तो स्पीकर में थोड़ा फुल साउंड कर देते हैं, तो देख सकते हैं बिल्कुल काम कर रहा है, स्पीकर फुल आवाज़ है। दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिए। मिलते हैं, जय हिंद जय भारत।